पता है, ताजमहल को देख के ना दुनिया बोलती है वाह, पर जब बात उत्तराखंड की आती है तो लोग सर झुका देते हैं। तो सवाल यही उठता है, आखिर क्यों? बस ये एक शब्द क्यों, इसी के जवाब में ना इस पूरी धरती की आत्मा छिपी हुई है। तो चलिए आज इसी सवाल की तह तक चलते हैं। तो जो पहला जवाब है ना, वो किसी शानदार इमारत या किले में नहीं, वो मिलता है यहाँ के लोगों के दिलों में। अब इसे थोड़ा और करीब से समझते हैं। वो इसलिए क्योंकि यहाँ घर भले ही छोटा हो सकता है, पर दिल वो बहुत बड़ा होता है। मतलब आप किसी अनजान को भी यहाँ भाई जी चाय पी लो कह के बुलाते हुए सुन लेंगे। और एक बात साफ कर दूं, ये सिर्फ मेहमान नवाजी नहीं है, ये तो हमारे संस्कार हैं। अतिथि देवो भव। सच कहूं तो यही तो है देवभूमि की असली पहचान। ठीक है, अब आते हैं दूसरे जवाब पर, और ये जवाब छिपा है यहाँ के लोगों के जज्बे में, उनकी मेहनत और उनकी कला में। देखिए, यहाँ की जो औरतें हैं ना, वो सुबह 4 बजे उठ जाती हैं। मेहनत भी कोई ऐसी वैसी नहीं, पहाड़ तोड़ने वाली मेहनत। पर कमाल की बात यह है कि चेहरे पर शिकन तक नहीं, शिकायत नहीं, बस एक मुस्कान होती है। और हाँ, जब थक जाती हैं तो क्या करती हैं? बस झोड़ा गा लेती हैं, चांचरी नाच लेती हैं। और सच कहूं, अपने दुख को भी संगीत में ढाल देने का ये जो हुनर है ना, ये शायद सिर्फ और सिर्फ उत्तराखंड के लोगों के पास ही है। यही तो है इस जगह की आत्मा। और अब हम आते हैं तीसरे और शायद सबसे गहरे जवाब पर। वो जवाब जो बताता है कि आखिर इस जगह का नाम देवभूमि क्यों है, मतलब देवताओं की भूमि। यहाँ का हिसाब किताब ही अलग है। हम पेड़ को सिर्फ पेड़ नहीं, हम उसे माँ कहते हैं। याद है चिपको आंदोलन? वो यहीं से शुरू हुआ था। हम नदी को सिर्फ नदी नहीं, हम उसे देवी कहते हैं। अरे माँ गंगा का मायका जो यहीं है। हमारे लिए ना प्रकृति कोई दिखावे की चीज नहीं, वो पूजा है। बस इसीलिए इसीलिए इसे देवभूमि कहते हैं। तो इन सारे जवाबों को जानने के बाद अब बात आती है एक एहसास की, एक गर्व की, एक पहचान की। मैं उत्तराखंड से हूं और मुझे अपनी इस पहचान पर, अपने इन संस्कारों पर और अपनी इस देवभूमि पर बहुत ज्यादा गर्व है। और अब जाने से पहले एक सवाल आप सबके लिए। अगर किसी को भी इन पहाड़ों से, यहाँ की संस्कृति से जरा भी लगाव है, तो ये बताइए कि देवभूमि की और कौन सी कहानियां हैं जिन्हें दुनिया तक पहुंचना ही चाहिए। सोचिएगा जरूर।